سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. بڑی عید اور رمضان کی عید چھوٹی عید، وہ عید چھوٹی عید اور یہ بڑی عید کیوں ہو گیا؟ آج تیسری عید ہے. کیرلا والے بولتے ہیں پہلا عید، دوسرا عید، تیسرا عید، چوتھا عید، کل سے عید ختم ہو جاتا ہے. بڑی عید کے بعد تین دن ایام تشریق، اس لیے چھوٹے عید ہماری سمرپن کی عید ہے اور بڑی عید حضرت ابراہیم علیہ السلام اور اسماعیل علیہ السلام کی سمرپن کی عید ہے. تو ہمارے سمرپن چھوٹا ہو گیا اور حضور والا کے سمرپن بڑا ہو گیا، اس لیے چھوٹا عید اور بڑا عید. چھوٹی عید ایک دن سے ختم ہوتے ہیں، بڑی عید چار دن تک رہتے ہیں اور یہ قربان ہے. قربان کی دن میں قربانی کر کے قربان دکھاتے ہیں. یہ حضرت سیدنا ابو الانبیاء ابراہیم علیہ السلام کی یادگار ہے. سیدنا ابراہیم علیہ السلام کی زندگی کی بہت سنجیدہ اور بہت تاریخی زندگی ہے. اس زندگی میں ہمیں بہت بڑی آیات، بہت بڑی درشتانت سمجھنے کے لیے زندگی بھر قصص ہیں، زندگی بھر واقعات ہیں. سب سے بڑی واقعہ یہ ہے جس کو یاد کر کے ہم قربانی کرتے ہیں، جب اپنی زندگی میں بہت لمبی ٹائم تک بچہ نہیں ہوا، جب آخری 90 سال کے بعد بچہ ہوا اور اس بچے کو کتنے پیار سے انہوں نے پالا، سر پہ رکھے، زمین پہ چھوڑے، یہ ایسے ہی سوچ سوچ کے بچوں کو سامان کے لیا. جب ایسے ہی بچہ اپنے ہاتھ پکڑ کے زمین پہ چلنے کا جب عمر پایا، فلما بلغ معه السعی، جب اپنے ساتھ چلنے کا بچے کی ایک عمر آ گیا، تب اللہ تعالیٰ کی ارشاد، قال يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك، إرنا میں خواب میں ایسا دے گا تمہیں ذبح کرنا، مجھے ذبح کرنا ہے، بالکل چھوڑے گا نہیں. لیکن حضرت اسماعیل علیہ السلام ابراہیم علیہ السلام کی گود میں پیدا ہوا ہے، گود میں پرورش ہوا ہے، اس لیے بچہ بہت پیار سے کہا یا ابدی فعل ما تؤمر، باپ اللہ تعالی کی جو حکم ہے نہ یہ کوئی سوال نہیں ہے، مجھے ذبح کرنا ہے، میں تیار ہوں، چلے ساتھ چلے. ایسے ہی ابراہیم علیہ السلام سیدنا اسماعیل علیہ السلام کی ذبح کے لیے لے کے گیا منا کے طرف. منا میں پہنچے اور ذبح کے لیے کوشش کیے، مطلب اس کے لیے تیار ہو جائے، فلما اسلم وتله للجبین وناديناه ان يا ابراهيم قد صدقت الرؤيا ان كذلك نجزي المحسنين. جب انہوں نے ذبح کے لیے بچہ تیار ہوا اور باپ بھی تیار ہو گیا اور بچے کو لٹھایا، تب اللہ تعالیٰ نے حضرت سیدنا ملک الاملاک جبریل علیہ السلام کو بھیج کر فرمایا، اللہ تعالیٰ نے فرمایا تم یہ امتحان میں ناجی ہو گئے، وفدینا بذبح عظیم، اس کی بدلے میں ایک بکری کو فدا کیے. اس بکری کی فدا ہے، یوم قیامت تک کی بکریوں کی فدا ہے.
इसलिए उस बकरियों को जबा करके हम भी उस कुर्बान में शामिल होते हैं। बकरी या बकरा या ऊंचनी को जबा करके कयामत तक ये कुर्बान चलते आ रहा। कुर्बानी की इबादत गोश्त बांटना नहीं है, कुर्बानी की माना कुछ सदका करना नहीं है। कुर्बानी की इबादत की जड़, इसकी बुनियाद ज़बाह करना है। ज़बाह करना से अपनी सब कुछ अल्लाह के सामने कुर्बान करने की निशानी दिखा गया। मैं तैयार हूं सबके लिए, हर चीज के लिए, तू जो बताता मैं वो करने के लिए तैयार हूं। ऐसे ही ज़बाह करके बेचते अल्लाह को क्या मिलता है? لَيَنَا اللَّهَ لُحُوبُهَا وَلَا دِمَاؤُهَا وَلَكِنْ يَنَالُهُ التَّقْوَى مِنْكُمْ आपकी ये ज़बाह करने से, ये स्लॉटिंग से, इसकी गोश्त या इसकी चमड़ा या चर्बी अल्लाह की तरफ ये कुछ नहीं पहुंचते। अल्लाह को ये सब चीजों की जरूरत नहीं है, बल्कि وَلَكِنْ يَنَالُهُ التَّقْوَى مِنْكُمْ तो तुम्हारी तरफ से बड़ी गरीब कीमती चीज अल्लाह के सामने कुर्बान करने के लिए तैयार हुआ तो तुम्हारी दिल से जो तक्वा है वो अल्लाह ताला तक पहुंचता है। अल्लाह ताला ऐसे तक्वा करने वालों में हमें शामिल करे। अल्लाह की राह में दिलो जान माल और औकात कुर्बान देने के लिए हमें अल्लाह रब्बुल इज्जत तौफीक अता फरमाए। अल्लाह की राह में हमारी जिंदगी, तालीम की मैदान में दीन इस्लाम के उलूम हासिल करने के लिए हम हमारे औकात देते हैं, ये बहुत बड़ी कुर्बानी है। ये कुर्बानी तब कुर्बानी होते हैं जब इसका मतलब हमारा वो होता है अल्लाह से करीब होना, इल्म हासिल करने से इंसान की वो मकसद होना है, उसके लिए हमारे टाइम अगर हम कुर्बान दिया तो ये बहुत बड़े कीमती वक्त। इसके साथ वो पढ़ाई के लिए कितना खर्चा पड़ा, अरे सब कुछ दूसरे लोग लेते हैं, देते हैं, कपड़ा भी देते हैं, खाना भी देते हैं, कल्याण सहन सब दरिया करते हैं तो हम पढ़ेंगे, फिर भी इतने अच्छी तरह पढ़ेंगे ये कुर्बानी नहीं होती। अपनी माल बेच के, अपनी मेहनत से और अपने टाइम सब अल्लाह की तरफ कुर्बान करके पढ़ाई कर दे, हमारे हर एक लम्हा, हर एक सेकंड और मिनट अल्लाह की राह में कुर्बान। और इब्राहिम अलैहिस्सलाम और इस्माइल अलैहिस्सलाम की ये वाकया से हमें बहुत बड़ी एक सबक ये मिलता है कि इंसान साबिर होना चाहिए, सबूर, बर्दाश्त, सफर करने वाले। तो हर चीज कहीं से कोई आवाज सुना कभी तलवार उठा के निकला, ये जहाद के नाम से निकला, ये नहीं है कुर्बान। लेकिन ऐसे भी आवाज कहीं से निकलते है उसको सफर करने का, जैसे इस्माइल अलैहिस्सलाम ने बताया मैं तैयार हूं, वही सफर। ये सफर इस्लाम की निशानी है, असबर निस्फल ईमान, सबर करना इस्लाम की आदी, ईमान की 50% सबर है और बाकी 50% क्या है? शुक्र है। शुक्र और सबर मिल गया तो दीन इस्लाम मुकम्मल हो गया। अल्लाह रब्बुल इज्जत तौफीक अता फरमाए। आमीन। और आज इतनी बड़ी सैलाब से सरजमीन केरला को अल्लाह ताला ने बहुत बड़ी इम्तिहान करा दिया और लोगों की सबर देख रहा है, तुम सबर करेंगे या खुदा की तरफ शिकायत करेंगे और अमीर गरीब को मदद करेंगे या अपनी बात से ये समझकर बैठेंगे। और इंसान अपनी बड़ी सोच, अपना बड़ापन समझकर मैं सबसे ऊंचा हूं, मेरे पास पैसा है, मेरे पास दर्जा है, मेरे पास जा है, मेरे पास सब कुछ है और कोई मुझे नहीं तोड़ सकते है, ऐसे सोचने वाले की बड़े दिलों के ऊपर अल्लाह ताला ने
ये बहुत बड़ा इम्तिहान डाल दिया, इंसान कुछ भी नहीं है, इंसान आजिज है। अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर, अल्लाह बड़ा है। और ये तकबीर पढ़ने वाले ये इसी टाइम पे ये सलाम आकर इंसान को अल्लाह ताला आवाज से पुकारने का मौका देता है, अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर, अल्लाह बड़ा है, हम छोटे हैं, अल्लाह कवी है, हम आजिज है। अल्लाह की नेक बंदों में अल्लाह ताला हमें शामिल करा, इस मुसीबतों से मुब्तला हुए लोगों को अल्लाह ताला परेशानियों से बचने की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह ताला हम सबको हर मुसीबतों से बचाए और दूसरों को मदद करने की तौफीक अता फरमाए। اللهم بحق ذاتك وصفاتك وأسمائك وبحق جميع الأنبياء والأولياء والصالحين جعلنا من عبادك الصالحين وافتحنا فتوح العارفين برحمتك يا أرحم الراحمين. इसलिए तमाम बच्चे इस सलाम की फंड में सदका देना चाहिए। हरे बच्चे सदका देते हैं, स्टूडेंट्स मिठाई देते हैं ना, मिठाई देते हैं तो उस दिन मिठाई नहीं देना, उस पैसा दे देना। आपने देखा ना हमारे स्कूल की एक बच्चा साइकिल खरीदने के लिए जब पैसा जमा किया वो पूरा पैसा दिया सैलाब वालों के, अखबारों में आया, आप लोग सुना, सुने नहीं सुने तो सुनना चाहिए ऐसी कहानी है। तो सब लोग हजार हजार रुपया इसमें डोनेट करना, हजार रुपये करेंगे इंशाल्लाह, हजार नहीं तो 500 जो अपने पास है या 100, लेकिन हम फालतू खर्चा कहां कहां करते वो सब छोड़ के सब मदरसे के तमाम कारकुन तमाम एम्प्लॉयज एक दिन का अपनी तनख्वाह से निकालने के लिए फैसला किया है, सब लोग दे रहा है और बहुत लोग अपने सरमाया ये अल्लाह का करवा में जब देते हैं, अल्लाह की मदद हमें होते हैं।